बालवीर फेम जोईता चटर्जी कोविड-19 पॉजिटिव, खांसी जुकाम के बाद कराया था टेस्ट, बोली खुद को अलग कर लिया है। टीवी की फेमस एक्ट्रेस जोईता चटर्जी कोरोना वायरस का शिकार हो गई है। उनकी टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसके बाद उन्होंने वैक्सीन लगवाई और खुद को सभी से अलग कर लिया। सारे प्रोटोकॉल को फॉलो कर रही है। साथ ही अपने समर्थकों के लिए मैसेज दिया है कि वो जल्द ठीक हो जाएंगी। मालूम हो देश भर में कोविड-19 के मामले धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। हम आपको बता दें, जोईता चटर्जी को खांसी और जुकाम जैसे लक्षण महसूस हो रहे थे। इसके बाद उन्होंने अपना कोविड-19 टेस्ट कराया जो पॉजिटिव निकला। इसके बाद बालवीर और क्लास ऑफ 2020 एक्ट्रेस ने खुद को आइसोलेट कर लिया है। टीवी सीरियल से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए हमारे चैनल टेलीटस।